નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાને યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યા શાળામાં ધોરણ આઠની જે નવી સ્વ અધ્યયન પોથી આવી ચૂકી છે આપણી ચેનલ ઉપર આ નવી સ્વ અધ્યયન પોથીના બધા જ વિષયના બધા જ પાઠના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનના વિડીયો પ્લસ પીડીએફ બંને મૂકવામાં આવે છે જેની લિંક નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સની અંદર મળી જશે તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો શરૂઆત કરીએ ધોરણ આઠની નવી સ્વ અધ્યયન ભાગ નંબર ચારના હિન્દી વિષયના પાર્ટ નંબર નવ મમતા તેમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડિયોની અંદર જોઈશું તેમનો સારાંશ પણ અહીં તમને આપેલો છે જે તમે અહીં ધ્યાનપૂર્વક જોઈ શકો છો જોઈએ પ્રશ્ન એક અ નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર એક વાક્ય મેં લીખીએ નંબર એક ચૂડામણી કેસે મારા ગયા જવાબ જોઈએ જબ ડોલીઓ મેં મહિલાઓ કે રૂપ મેં બેઠકર શેરશાહ કે સૈનિક રોહતાસ દુર્ગ મેં प्रवेश करते हैं तब चूड़ामणि द्वारा विरोध करने पर उसका वध कर दिया जाता है नंबर बे ममता से आश्चर्य मांगने वाला कौन था ममता से आश्रय मांगने वाला हुमायूं था नंबर तीन ममता की झोपड़ी में कौन आया ममता की झोपड़ी में हुमायूं आया था नंबर चार हुमायूं ने क्या आदेश दिया हुमायूं ने आदेश दिया कि उस स्त्री को मैं कुछ दे न सका उसका घर बनवा देना क्योंकि मैंने विपत्ति में विपत्ति में यहाँ विश्राम पाया है नंबर पाँच अकबर ने अष्टकोण मंदिर क्यों बनवाया अकबर के पिता हुमायूं ममता की झोपड़ी में रात भर रुके थे तो उनके आदेश अनुसार वहाँ पर अकबर ने अष्टकोण मंदिर बनवाया अगला प्रश्न जो प्रश्न एक निम्नलिखित वाक्य कौन किससे कहता है लिखिए नंबर दीजिए पिताजी हम लोग ब्राह्मण है इतना सोना लेकर क्या करेंगे ममता ने चुड़ामणि से कहती है नंबर बी माता तो फिर मैं यहाँ से चला जाऊँ हुमायूं ने ममता से कहता है नंबर त्रन मिर्जा उस स्त्री को मैं कुछ न दे सका उसका घर बनवा देना हुमायूं ने मिर्जा से कहा नंबर चार मैं अपने चिर विश्राम में आती हूँ तो ममता ने अश्वारोही से कहती है नंबर पाँच मिर्जा ने जो चित्र बना कर दिया है यह तो इसी जगह का होना चाहिए अश्वारोही अपनी धुन में कहते कहने लगा अगला प्रश्न जो है प्रश्न एक शब्द समूह के लिए एक शब्द लिखिए नंबर एक भवन के फाटक के पास क्या कमरा का कमरा पर प्रकोष्ठ नंबर 2 हरी हरी घास का समूह तृण गुलमा नंबर 3 शिकारियों के भय से मृगों के छिपने का वह वन જીસમે પર્યાપ્ત મૂર્ગ હો મૃગાવ વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ ત્રણથી આઠની જે નવી સ્વાધ્યન પો આવી ચૂકી છે બે હજાર ચોવીસ પચીસ જેમાં બધા જ ભાગના તમામ વિષયના સોલ્યુશનની તમે પીડીએફ અને બુક મેળવી શકો છો બુક મેળવવા માટે કોન્ટેક્ટ નંબર ઉપર કોન્ટેક કરી શકો છો અને પીડીએફ આપણી ઓશન કોચિંગ ક્લાસ જે એપ્લિકેશન તમને મળી જશે પ્રશ્ન બે निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए नंबर एक ममता को प्रत्येक लड़ने वाले सैनिक से, से नफरत क्यों थी तो जब उसे विधर्मी शेरशाह के आतताई सैनिकों ने ममता के पिता का वध किया था उसी घटना के कारण ममता को प्रत्येक लड़ने वाले सैनिक से, से नफरत थी नंबर बे किस बात से पता चलता है कि ममता सबके सुख दुख की सहभागिनी थी गांव की दो तीन स्त्रियां वृद्धा और जर्जर शरीर जर वाली ममता की सेवा कर रही थी इससे पता चलता है कि ममता गांव वालों के सुख दुख की सहभागिनी थी नंबर तरन सहनशाह हुमायूं के आदेश का किस प्रकार पालन हुआ वह सही था या गलत अपने विचारों में स्पष्ट कीजिए तो जवाब शहनशाह हुमायूं ने मुसीबत में ममता की झोपड़ी में आश्रय लिया था इसलिए उसकी जगह पक्का घर बनवा देने का आदेश दिया था हुमायूं के बाद उसका बेटा अकबर शहनशाह बना उन उसने उस झोपड़ी की जगह एक अष्टकोणीय मंदिर बनवाया उस गगनचुंबी विशाल मंदिर में एक शिलालेख पर उसके निर्माता शहनशाह अकबर और अपने पिता हुमायूं का नाम अंकित था ममता का कहीं नाम तक नहीं था पिता का समान ट्रक बनवाकर अकबर ने सारा श्रेय खुद लेना चाहा दया की जिस देवी ममता ने उसके पिता को शरण दी थी उसकी अकबर ने जरा भी परवाह नहीं की यह सरासर गलत था मेरे विचार से इस तरह उसने ममता के प्रति अन्याय किया નંબર ચાર કહાની કે અંતિમ વાક્ય હટાકર કહાની અનુસાર લીખીએ તો તેમનો જવાબ અહીં તમને આપી દીધેલો છે પ્રશ્ન કે સહી વિકલ્પ ચૂન કર ચોરસ બોક્સ મેં ખરા કા નિશાન કીજીએ અહીં જે પરિચ્છેદ આપેલો છે જેમને તમારે ધ્યાનપૂર્વક વાંચી અને તમારે લખવાનો છે पर थी आपने जे जो प्रश्नों जवाब नंबर एक जीवन का प्रमुख आधार क्या है पानी नंबर पानी का मुख्य स्रोत है बरसात नंबर पानी का उपयोग नहीं होता बैलगाड़ी में नंबर चार मरुभूमि का अर्थ क्या होता है रेगिस्तान नंबर पांच प्रस्तुत परिच्छेद का उचित शीर्षक कौन सा है जल ही जीवन પ્રશ્ન ચાર રૂપરેખા કે આધાર પર કહાની લેખન કીધે તો કહાની ના મુદ્દા આપેલા છે અંદર પણ સારા અક્ષરે લખી શકો છો તેમાં શીખ છે અસફળતાઓ છે સૂઝને વાલો એક દિન સફળતા અવશ્ય જોઈ શકો છો ધ્યાનપૂર્વક અને તમારા પુસ્તકની અંદર પણ તમે સારા અક્ષરે લખી શકો છો ત્યાર પછી આપણે આગળનો પ્રશ્ન જોઈએ તો પ્રશ્ન છ कोष्टक में से सही विकल्प चुनकर समानार्थी शब्द लिखिए और उनका वाक्य प्रयोग कीजिए नंबर नंबर तेज तेज वो बहुत तेज सुई है। प्रवाह बहाव पानी का बहाव बहुत ज्यादा है नंबर त्रन वेदना पीड़ा वो काफी पीड़ा में है नंबर चार दुहिता पुत्री वो राजा की दुहिता है नंबर पांच व्यथित बेचैन तुम बेचैन लग रहे हो कुछ हुआ है नंबर छपन्न संकट ग्रस्त आसाम संकट ग्रस्त स्थिति में है नंबर सात आततायी अनुया मितुल बहुत अतताई है नंबर आठ विलक पीड़ित वो एक पीड़ित विधवा है जो ये प्रश्न ब नीचे शरीर के कुछ अंगों के चित्र दिए गए हैं प्रत्येक अंग से संबंधित तीन तीन मुहावरे अर्थ सहित लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए मुहावरा अर्थ और वाक्य प्रयोग आँखों का तारा होना बहुत प्यारा मेरा बेटा मेरी आँखों का तारा है कान कान पकड़ना माफी मांगना उसने अपनी गलती के लिए कान पकड़े सिर खाना बहुत परेशान करना वो कब से मेरा सिर खा रहा है हाथ धोकर पीछे पड़ना किसी को परेशान करने के लिए बार बार कोशिश करना उसके विरोधी हाथ धोकर उसके पीछे पड़ गए प्रश्न नंबर सात नीचे लिखी कहानी एक वचन में है उसे बहुवचन में लिखकर उच्च स्वर में पढ़िए तो एक कविता अपेली पेड़ों पर रहती थी। उनके घोंसले जंगल के पास थे घोंसलों में उनके कई बच्चे रहते थे वे अपने बच्चों के साथ रहती थी एक दिन कई शिकारी वहां आई वे चिड़ियों को मारना चाहते थे चिड़ियों ने अपने बच्चों को घोंसले में सिर नीचा कर बैठने को कहा वे खुद वहां से उड़ गई और पता पत्तों में छिप कर बैठ गई शिकारी चिड़ियों को न देख वहां से चले गए प्रश्न नंबर आठ निम्नलिखित वाक्यों को सूचना के अनुसार फिर से लिखिए नंबर एक मीना गाता गीत गा रही है भविष्यकाल तो मीना गीत गाएगी नंबर त्रन अशोक अहमदाबाद गया था अशोक अहमदाबाद रहा है वर्तमान काल नंबर चार घोड़ा घास खाएगा भूतकाल बनाइए घोड़ा घास खा रहा था नंबर चार सब अपना अपना काम कर चुके वर्तमान काल बनाइए सब अपना अपना काम कर रहे हैं तो विद्यार्थी मित्रों फरी आप बीजा विषय नवी स्व अध्ययन पोथीना पाठना संपूर्ण आ साथ ने लिंक तमारा मित्रों दोस्तों ने जरूर थे शेर करजो लोगों ने आ नो लाभ मिली रहे